अब इन लहसुन को छीलकर पानी में अच्छे से साफ कर लेंगे ताकि इसमें मिट्टी ना रहे। अब ये देख, प्याज टमाटर को हमने अच्छे से साफ कर लिया है, प्याज को भी छीलकर साफ कर लिया। अब इसको बारीक कट कर लेंगे। प्याज हमने बारीक कट कर लिया है। अब 2 से 3 हरी मिर्च बारीक कट कर लेंगे। अब टमाटर को काट कर हम प्यूरी बना लेंगे। इसी में अदरक को भी 1 इंच अदरक का टुकड़ा काट कर पीस लेंगे। साथ में कुछ हरी मिर्च कटी हुई, काली मिर्च, थोड़ा सा पानी डालकर टमाटर को पीस लेंगे। टमाटर को हमने पीस लिया है। अब हम कुछ मसाला तैयार करेंगे। ये हमने लिया 2 चम्मच धनिया पाउडर, 2 से 2.5 चम्मच, 1/2 चम्मच हल्दी पाउडर, 1/2 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इनको मिलाकर हम इसका पेस्ट ये हमने सभी पिसा हुआ सूखे मसाले का हमने पेस्ट तैयार कर लिया। अब चलते हैं अपनी सब्जी बनाने। दे रहे हैं हम सरसों का तेल। सरसों के तेल में लहसुन की सब्ज़ी अच्छी बनती है। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम डालेंगे इसमें लहसुन को फ्राई करने के लिए। ये लहसुन हमारी अच्छे से पक चुकी है। ये देखिए लहसुन कैसे खुली खुली हो गई है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए लहसुन पक गई है अच्छे से, कलर चेंज हो गया है और ये देखिए कितना खुला खुला लहसुन हो गया है। इसमें डालेंगे जीरा, 1/2 टीस्पून के करीब सौंफ, 1 पिंच हींग का पाउडर, तेजपत्ता, लाल मिर्च, प्याज बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च बारीक कटी हुई। इसको हल्का ब्राउन आने तक पका लेंगे प्याज को। प्याज हमारी अच्छे से पक चुकी है। इसमें अब हम उसमें डालेंगे टमाटर प्यूरी। टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। अब इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक।
इसको भी अच्छे से मिला देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा मसाला कितना बढ़िया तैयार हो गया, पक गया है, कढ़ाई छोड़ दिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। अब इसमें एक उबाल आने पर लहसुन डालेंगे। देखिए हमारी ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम अपने फ्राई किए हुए लहसुन डालेंगे। 5 मिनट के लिए इसको ढक देंगे। देखिए दोस्तों, हमारी लहसुन की सब्ज़ी तैयार। एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें। ठंड आ चुकी है और लहसुन की सब्ज़ी हार्ट के लिए, ठंड के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसलिए एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें।